Şimdi Abdullah Subhanallah ve hamdihi Subhanallah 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 Elhamdülillahi tevazaa kullu şeyin li azametihi, elhamdülillahi zelle kullu şeyin li izzetihi, elhamdülillahi zelle kullu şeyin li izzetihi, elhamdülillahi kaza kullu şeyin li mulkihi, ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ve neşhedü enne seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Salavatullahi ve selamu ala seyyidine mulidin ve ahirin. İmamil enbiya ve mürselin, kaidil kulli muhberin, seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve azvalihi ve atibahi ecmain, mübareke ve sellim ve teslimen kethiren kethira. Amma ba'du, fa'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma men thaqulat mawazinuhu fehuve fi işetin radiyah. Sadakallahul azim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بدر قول سورة القارعة شروعها يا القارعة جو ہے قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے. قیامت میں جو زبردست زلزلہ ہوگا, زبردست ہولناک آواز ہوگی, اس کے مختلف نام قرآن مجید میں آئے ہیں. ان میں سے ایک نام القارعہ بھی ہے اور اسی نسبت سے اس سورت کا نام القارعہ ہے. قیامت میں کیا ہوگا, کیسا زلزلہ ہوگا, کیسی آواز ہوگی اور اس کے نتیجے میں کیا ہوگا, اس کا تذکرہ ہوا ہے. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت شریفہ میں جو بات ارشاد فرمائی ہے کہ وزن اعمال ہوں گے, قیامت کے دن اعمال تولے جائیں گے, سب کے سب میدان محشر میں حاضر ہوں گے اور وہاں وزن اعمال ہوگا. چنانچہ فمن ثقلت موازین, فاما من ثقلت موازین, پھر جس کے پلے بھاری ہوں گے, نیک اعمال کے پلے اس کے بھاری ہوں گے, وہو فی عیشت راضیہ, تو وہ من پسند زندگی میں ہوگا, خاطر خواہ آرام کے اندر ہوگا, خوشگوار زندگی میں ہوگا. جنت ہے دوستو بزرگو, یہ کوئی معمولی جگہ نہیں ہے. دنیا جو ہے, دنیا میں اللہ سبحانہ وتعالی نے راحت اور تکلیفیں دونوں جمع کی ہیں. دنیا کے اندر راحت بھی ہے مگر کامل راحت نہیں ہے, یہاں ہر راحت کے ساتھ کچھ نہ کچھ تکلیف ہے. اور دنیا کے اندر تکلیفیں بھی ہیں مگر ایسی تکلیفیں نہیں ہیں کہ اس تکلیف کا کوئی علاج نہ ہو. بیماری آتی ہے اس کا کوئی علاج ہے, پریشانی آتی ہے اس کا کوئی علاج ہے, انسان کے اوپر کوئی حالات آ جاتے ہیں تو دوست کام آ جاتے ہیں, گھر والے کام آ جاتے ہیں, کوئی اس کی مدد کر دیتا ہے, اس طریقے سے تکلیفیں دور ہو جاتی ہیں. تو دنیا جو ہے دونوں چیزوں کا مجموعہ ہے, راحت بھی ہے اور تکلیفیں بھی ہیں. مگر عالم آخرت کے اندر جنت یا دوزخ, جنت جو ہے وہاں راحت ہی راحت ہے, وہاں تکلیف کا نام و نشان نہیں ہے. اور جہنم وہاں تکلیف ہی تکلیفیں ہیں, وہاں راحت کا نام و نشان نہیں. دنیا میں تو کوئی مدد بھی کر دیتا ہے اور کوئی سہارا بھی دے دیتا ہے, کوئی تسلی بھی دے دیتا ہے تو کچھ تکلیف کم ہو جاتی ہے, مگر جہنم کے اندر ایسی کوئی شکل ہی نہیں ہوگی. اللہ حفاظت میں رکھے, ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس لیے دوست بزرگ کو جس کو جنت مل گئی, حقیقت میں جنت کا مل جانا, فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جس کو جنت میں داخل کر دیا گیا اور جہنم سے بچا لیا گیا, فقد فاز, وہ کامیاب ہوا. حقیقت میں کامیابی وہی ہے. یہ لفظ قرآن مجید کے اندر بھی ایک لفظ آتا ہے, قد افلح من زکاها, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. اور روزانہ ہم اذان کے اندر
हय्या सलाह हय्या सलाह, और फिर उसके बाद हय्या फलाह हय्या फलाह सुनते हैं। ये लफ्ज़ फलाह का माना क्या होता है? आम तौर पर उसका माना कामयाबी कर देते हैं, आओ कामयाबी की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। मगर ये लफ्ज़ फलाह जो है ये ऐसा मुख्तसर और जामे लफ्ज़ है कि उसका हकीकत में उर्दू के अंदर कोई माना ही नहीं है। उर्दू के अंदर उसका पूरा मफहूम अदा करना चाहे इंसान बहुत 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 मुख्तसर तरीक़े से और बहुत बहुत जामे तरीक़े से, अगर कोई यूँ कहना चाहे कि फ़लाह किसको कहते हैं, तो मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फ़लाह की तशरीह करते हुए फरमाया है कि फ़लाह के माना ये है कि हर मुराद हासिल हो और हर तकलीफ़ दूर हो, हर मुराद हासिल हो जाए और हर तकलीफ़ दूर हो जाए। ये लफ्ज़ कितना मुख्तसर है मगर ऐसी जामियत अपने अंदर रखता है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। दुनिया के अंदर कोई बड़े से बड़ा बादशाह भी हो और कोई बड़े से बड़ा मिलियनर बिलियनर इंसान भी हो, मगर इस दुनिया के अंदर उसकी हर ख्वाहिश पूरी हो जाए और उसको कोई तकलीफ़ ना हो, ऐसा कोई इंसान दुनिया के अंदर बता नहीं सकते हम। कोई इंसान ऐसा बताया नहीं जा सकता है कि दुनिया के अंदर उसकी हर ख्वाहिश पूरी हो रही हो, और ख्वाहिश भी कैसी पूरी हो रही हो, फ़ौरन जो दिल में आए वो फ़ौरन उसकी ख्वाहिश पूरी कर दी जाती हो, और उसके साथ कोई तकलीफ़ ना हो, उसके ऊपर कोई तकलीफ़ ना हो, ऐसा कोई दुनिया के अंदर इंसान नहीं होगा। बड़े से बड़ा इंसान होगा मगर जब हम देखेंगे मालदार है, बड़ा बड़ा मिलियनर है, लेकिन जब उसके अंदर की ज़िंदगी जाकर तहकीक की जाएगी तो ना मालूम उसके दिल के अंदर कितने गम पड़े हुए होंगे, ना मालूम उसके पीछे कितने प्रॉब्लम होंगे, ना मालूम उसको कितने टेंशन होंगे। ज़ाहिर के अतबार से बहुत बड़े बिल्डिंग में, बहुत बड़े महल के अंदर है और हज़ारों की तादाद के अंदर उसके खुदाम भी हैं, बिजनेस बड़ा ज़बरदस्त चल रहा है, मगर अंदर के हालात जब देखेंगे तो इंसान के दिल के अंदर ना मालूम क्या क्या गुजर रही होगी। तो दुनिया के अंदर चाहे कितना भी कोई बड़े से बड़ा इंसान हो जाए, माल के अतबार से, ओहदे के अतबार से, इज्जत के अतबार से, लेकिन ऐसा कोई इंसान कभी दुनिया के अंदर नहीं हो सका और नहीं होगा कि उसकी हर ख्वाहिश फौरन पूरी हो रही हो और कोई तकलीफ़ ऐसी हो कि जो दूर ना हो। लेकिन जो उस बुजुर्ग को जन्नत ऐसी चीज़ है कि अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ हर ख्वाहिश इंसान की पूरी होगी और कोई तकलीफ़ उसको नहीं होगी। लफ्ज़ फलाह जो है ये ज़बरदस्त लफ्ज़ है, और ये हम जो कहते हैं आओ कामयाबी की तरफ, तो नमाज के अंदर और दूसरे सिफात के अंदर जैसे सूरह मोमिनून है 18वें पारे के अंदर पहली आयत है, क़द अफ़लहा अल-मोमिनून अल्लज़ीन हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वहाँ मोमिनीन के 7 सिफात बयान फरमाए हैं और उन 7 सिफात के ऊपर फलाह को मुरतब किया है कि जिनके अंदर ये 7 सिफात पैदा होंगी उनको फलाह हासिल होगी। तो फलाह हासिल होगी उसका उर्दू में हम तर्जुमा कर देते हैं कामयाबी, कामयाबी। बस इंसान ये समझता है कि जैसे दुनिया के अंदर इंसान को कोई कामयाबी मिल गई तो इस तरह की कोई कामयाबी होगी नहीं। दोस्त बुजुर्ग को वहाँ की जो फलाह है जिसको हम फलाह कह सकते हैं वो हकीकत में बहुत आला दर्जे की चीज़ है। अबू दाऊद शरीफ हदीस की बहुत मशहूर किताब है, उसकी मुख्तलिफ शुरुहात लिखी गई हैं, उनमें से एक शरह अल्लामा इब्ने रसलान रहमतुल्लाह अलैह की भी है। उन्होंने लफ्ज़ फ़लाह की तशरीह करते हुए जो फरमाया है 4 बातें इरशाद फरमाई हैं कि फ़लाह किसको कहते हैं। फरमाते हैं इसके एक माना तो मशहूर है, अल-फलाह वल-फौज, फ़लाह के माना कामयाबी। मगर फरमाते वकीला हुआ इस्मुन लिअरबाअति अशिया, फ़लाह 4 चीज़ों के मजमू का नाम है। ये 4 चीज़ें मिलेंगी तो उसको कहा जाएगा कि फ़लाह उसको हासिल हुई। बकाउन बिला फ़नाइन, गना उन बिला फ़क्रिन, इज़्ज़ुन बिला ज़ुल्लिन, इल्मुन बिला जहलिन। ये 4 चीज़ों के मजमू उसको फना कहा जाता है, यानी ऐसी बका कि जिसके बाद फना ना हो। दुनिया में चाहे बड़ी से बड़ी नेमत हो, बड़े से बड़ा वो मालदार इंसान हो, लेकिन यकीनन मौत तो उसको आने वाली है और उसके पास जो कुछ है उसको छोड़कर जाना ही जाना है। लिहाजा दुनिया की चाहे कैसी ही की नेमत हो लेकिन वो फना होने वाली है। कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, इसलिए दुनिया की किसी भी नेमत के अंदर बका नहीं है। फला किसको कहते हैं? ऐसी नेमत मिले कि जिसमें बका ही बका हो, फना ना हो। वह गिना उन बिला फ़क्रिन, और ऐसा गिना हो, ऐसा गिना हो, ऐसा गिना हो कि जिसमें फ़क्र का नामो निशान ना हो। दुनिया के अंदर चाहे इंसान बहुत बड़ा मिलियनर हो, बिलियनर हो, मगर देखा जाए तो वो भी फ़कीर होता है। फ़कीर किस माना कर? फ़क्र कहते हैं किसी का मोहताज होना। चाहे दुनिया में मिलियनर इंसान हो, बादशाह क्यों ना हो, लेकिन वह भी अपनी ज़िंदगी के अंदर दूसरों का मोहताज है।
उसको खाना पकाना हो तो खुद खाना नहीं पकाता बल्कि दूसरों का मोहताज होता है, दूसरे पका कर देंगे तो वो खाएगा। बड़े से बड़े महल के अंदर रह रहा है मगर जो महल है पहले से वो खुद ब खुद नहीं बना है, कुछ उसने नहीं बनाया, दूसरों ने बना कर दिया तो वो रह रहा है। तो कदम कदम के ऊपर वो बादशाह भी दूसरों का मोहताज होता है। तो गिना तो हो मगर ऐसा फ़क्र उसके साथ फ़क्र ना हो, तो दुनिया में गिना है मगर फ़क्र उसके साथ लगा हुआ है। लेकिन जन्नत के अंदर और जो फला जिसको कहते हैं फला के अंदर ऐसा गिना नसीब होगा कि जिसमें फ़क्र का नाम निशान नहीं होगा। वज़ुन बिला जुल्लिन, और ऐसी इज्जत कि जिसके अंदर जिल्लत ना हो। दुनिया के अंदर हम देखते हैं बड़े से बड़ा मुअज़्ज़ज़ इंसान हो लेकिन बाद लोग उसके दुश्मन भी होते हैं, एक तरफ उसके इज्जत करने वाले भी हैं तो दूसरी तरफ उसको जलील करने वाले भी होते हैं। लेकिन फला उसको कहते हैं कि जिसमें ऐसी इज्जत हो कि जिसमें जिल्लत का नामो निशान ना हो। वो इल्मुन बिला जहलिन, और ऐसा इल्म हो कि जिसमें जहल ना हो। ये चार चीज़ों के मजमुए का नाम जो है फला है। अगर किसी को पूरी दुनिया भी मिल जाए तो ये चार चीज़ें उस पर सादिक नहीं आ सकती, चार चीज़ों के मजमुआ उसको कभी दुनिया में मिल ही नहीं सकता। इसलिए फला एक ऐसा लफ्ज़ है कि दुनिया में फला का मिलना नामुमकिन है। अलबत्त फला के आसार हो सकते हैं, चुनाच कदफलाजी हम फिर सलाम खाशन के अंदर मुफसरीन ने जो फरमाया है कि हकीकी फला तो आखिरत में मिलती है मगर जिनके अंदर ये सात सिफात होते हैं दुनिया में भी अल्लाह ताला उनको फलाह याब ज़िंदगी हयात तय्यिबा अदा फरमाते हैं। तो दुनिया में फला के कुछ आसार होते हैं मगर हकीकी फला जिसको फला कहा जाए दुनिया उसका महल ही नहीं है। पूरी दुनिया मिल जाए के बावजूद भी यूँ नहीं कहा जा सकता कि वो फलाह उसको हासिल हो गई। फला का महल सिवाय जन्नत के और कोई चीज़ नहीं है। जन्नत में जाने के बाद यकीनन ये चारों चारों की चारों नियामतें हासिल होंगी। वहाँ जन्नत को ऐसी बका और वहाँ की नियामतों को ऐसी बका है कि जिसमें फना नहीं, ऐसा गिना है कि किसी का मोहताज नहीं होगा, और ऐसी इज्जत अल्लाह ताला उसको अदा फरमाएंगे कि कभी वहाँ जिल्लत नहीं होगी, और अल्लाह पाक ऐसा इल्म अदा फरमाएंगे कि वहाँ कोई जहालत नहीं होगी। इसलिए दोस्तों बुजुर्गों ये नियामत अल्हम्दुलिल्लाह जो ईमान वालों को अल्लाह पाक ने अदा फरमाई है, ईमान की बरकत से आमाल की बरकत से दुनिया में जो ईमान और आमाल कर रहे हैं इसकी बरकत से जो उनको फलाह मिलेगी और जो उनको अल्हम्दुलिल्लाह खुशगवार ज़िंदगी नसीब होगी और मनपसंद ज़िंदगी नसीब होगी और जन्नत होगी, और जन्नत के अंदर इंशाअल्लाह यही तमाम बातें जमा होंगी। इसलिए दोस्तों फमन सकुलत मवाजीन हूँ फोफी से राजिया, दुनिया के अंदर ईमान और आमाल जो किए जा रहे हैं अल्लाह की तौफीक से हम कर रहे हैं, मुजाहदे कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और अल्लाह के दीन को अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिशें हो रही हैं, अपने घर वालों की ज़िंदगी में, उम्मत में चल फिर कर उम्मत की ज़िंदगी के अंदर, जो कि मामूली चीज़ नहीं है। ये एक ऐसी ज़बरदस्त नेमत है कि मरने के बाद इसका सही अंदाज़ा होगा। दुनिया के अंदर भी हकीकत में चैन सुकून दिलों का राहत इन्हीं ईमान और सिफात के ऊपर मिलता है, और आखिरत में मरने के बाद तो यकीनन यकीनन ईमान वालों को जो फलाह और जो नेमत और जन्नत के अंदर जो राहत नसीब होगी दुनिया के अंदर उसका तस्वुर नहीं हो सकता। अल्लाह पाक हम सबको इस नेमत की कदर की तौफीक अदा फरमाए और आमाल के अंदर जो हम लगे हुए हैं अल्लाह की तौफीक से इस्तिकामत तलब करें और इसके अंदर इजाफा और ज्यादती की कोशिश करें, अपनी नमाजों के अंदर खुशू खुदू पैदा करें, जिक्र के अंदर हलावत और इखलास और अल्लाह की मोहब्बत वाला जिक्र, तवज्जो वाली नमाजें, तवज्जो वाला जिक्र और इस्तिकामत वाली आमाल, इसको हम करते रहें करते रहें तो इंशाल्लाह उसकी बरकत से अल्लाह पाक सुबहान व तआला जो खुशगवार ज़िंदगी नसीब फरमाएंगे जन्नत के अंदर दाखिल अता फरमा कर दुनिया में उसका मिलना नामुमकिन है। इसलिए अल्लाह का शुक्र अदा करें कि रब्ज़ुलजलाल ने ईमान अता फरमाया है और रब्ज़ुलजलाल ने अपने फ़ज़्ल व करम से हमको अमाल पर लगाया है। तो बहरहाल क़यामत में जिसके अमाल वज़नी होंगे, अब अमाल किससे वज़नी होते हैं, किन चीज़ों की वजह से अमाल के अंदर वज़न पैदा होगा, इंशाल्लाह फिर उसका तज़किरा मुफ़स्सिरीन ने जो फरमाया है अल्लाह ने चाहा तो उसका तज़किरा होगा और होता ही रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। खाली मुज़ाकरा हो जाए, याद दहानी हो जाए, फिर ज़िंदगी में हमारी इबादतें पैदा हो जाए, अल्लाह हम सबको तौफीक अदा फरमाए और रब्बुल जलाल अपने करम से अपने आमान से अपने फ़ज़ल से फ़मन सकुलत मवाज़ीन हूँ फ़ोफ़ी अशद राज़िया के अंदर हम सबको, हमारे बच्चों को, आपको, आपके बच्चों को और आपके वालिदैन, हमारे वालिदैन को, हमारे तमाम असातिज़ा मशाइख़ को और पूरी उम्मत को अल्लाह ताला यही सिफ़ात अदा फरमा दें, और क़यामत में अल्लाह पाक अपने करम से अपने रहमत से हमारे वज़न आमाल के वक्त में नेक आमाल के वज़न को और उसके पल्लों को भारी फरमा दें और उसकी बरकत से महद अपने फ़ज़ल व करम से हमें जन्नत में दाखिला अदा फरमा दें। अल्लाहुम्मा आमीन। सुभानअल्लाहि वबिहमदिही सुभानकअल्लाहुम्मा वबिहमदिका
ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.